हेलो इनके पीपल, वेलकम बैक इन माय वीडियो। दोस्तों आज हम नई वीडियो के साथ में आ गए हैं और हमारी वीडियो बहुत खतरनाक होने वाली है क्योंकि आज हमारे पास कुछ अलग कंटेंट आ गया है हम विकास भाई की दिमाग से कि वो करना कि हमारे पास आज एक साउंड रहेगा। क्यों विकास भाई? साउंड रहेगा और उसको दिखाई दे ये हम गड्ढा खोद रहे हैं और इसके अंदर उसको गाड़ दिया जाएगा और ब्लूटूथ से कनेक्ट कर दिया जाएगा और उसके बाद देखते हैं कि इसको फाड़ने के बाद गाना उसमें किस तरह की आवाज़ आती है, ब्लूटूथ कट जाता है, ऑफ हो जाता है, क्या होता है कुछ नहीं पता है। आप वीडियो में देखिए और वीडियो के अंत तक बने रहें। लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिए, कमेंट नहीं किया तो कमेंट कर लीजिए, हमें कमेंट बताइए कि आपको अगली वीडियो किस तरह की चाहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप हमारी वीडियो के अंत तक बने रहे, तब तक हम गड्ढा खोदते हैं और मिलते हैं। दोस्तों जो ब्लूटूथ आज हम इसमें बंद करके इसको बजाने वाले हैं वो ये है पोर्टेबल वायरलेस स्पीकर, और हम भी एकदम नए लेकर आए हैं और इसकी अनबॉक्सिंग भी करने वाले हैं। आपको दिखाएंगे कि इसमें क्या क्या रहता है। ये पोर्टेबल वायरलेस स्पीकर है और इसमें पैड, फ़ोन, आईपॉड सब कुछ पीसी कनेक्ट हो जाता है और देख लीजिए इसमें बहुत सारे फंक्शन हैं और आपको दिखाते हैं इसके अंदर। एकदम नया न्यू ब्रांड है। सबसे पहले देखने मिलता है वो ये है इसका केबल ना, और इसमें वीडियो बना रहे हैं ऐसा वीडियो बना रहे हैं वीडियो बना रहे हैं कैमरामैन है। और ये हमारे पास है ये स्पीकर, इसको रखते हैं साइड में डब्बे को और इसको रखते हैं केबल को साइड में। और ये रहा हमारा स्पीकर, इसको आज हम इसको गाड़ करके इसको बजाने वाले हैं और इसको भी ऑन कर देते हैं। इसमें हम देखिए इसमें आवाज़ आ जाएगी कि ऑन हो गया है। और देख सकते हैं यहाँ पर हमने दरवाजा को इसके अंदर रख दिया है और अब इसके बाद हम म्यूजिक लगाते हैं और म्यूजिक लगाते हैं साथ साथ में हम इसको इसी के अंदर बंद कर देंगे। उसके बाद देखते हैं इसकी क्या आवाज़। लेकिन विकास भाई इसको गाने बजते बजते दफन करिए। हाँ, बजते बजते गाना बजता रहेगा, उसको दफन करते चलिए। गाना बजाते हैं, नो कॉपीराइट फ्री गाना है। देखिए इसमें गाना बज चुका है, दिखा दीजिए विकास भाई गाना जो बज रहा है इसमें से। ये देखिए इसमें गाना ऑन हो गया, ये कनेक्ट है और इसको अब दफन करते हैं विकास भाई। चलिए कुछ दफन करिए आराम से। इसके देखते हैं कितनी देर तक मतलब ये आवाज़ अंदर दफन करने के बाद देखिए आवाज़ इसमें कितना आता है। चलिए और गाना देख ले। सही है वैसे गाना भाई, कॉपीराइट फ्री है। चलिए ओ भाई साहब दफन करते रहिए। भाई मट्टी मट्टी देखो, मट्टी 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 देखो यार किस तरह बना है ये। दफन करिए तो आवाज़ कम लग रहा है भाई, आवाज़ तो कम होने लगा। मिट्टी तो किस तरह का उठा कर फेंक रही है। चलिए दफन करिए दफन करिए दफन करिए। आवाज़ फिर भी आ रही है यार। आवाज़ पूरी मिट्टी डालिए, पूरी मिट्टी डालिए, पूरी मिट्टी डालिए। हाँ बराबर इसको अभी मिट्टी को उठा कर और बंद करिए इसको, और मिट्टी डालिए ऊपर से बराबर के दिन से। आवाज़ अभी आ रही है ना विकास भाई? आवाज़ आ रही है, देखिए आप लोग सुनिए। बताइए विकास भाई। दूसरा म्यूजिक लगा देते हैं। दूसरा गाना लगा कर देखते हैं। आ रही आवाज़ अभी भी। अरे भाई लगाइए कोई गाना यार, आवाज आ रही है आप लोग सुनिए। सब इसके अंदर हमने इसे दफन कर दिया है और आवाज आ रही है ना विकास भाई? आवाज अभी भी आ रही है इसके अंदर से। देखिए थोड़ी थोड़ी आवाज आ रही है। ये सुनिए आवाज इसमें भी आ रही है, गाना बदलते वक्त भी। तो विकास भाई क्या करना चाहिए आप? हम कहते हैं इसको थोड़ा सा दूर लेके जाओ मोबाइल। हम थोड़ा मोबाइल दूर करते हैं, गाना बताइए कि आवाज़ आती नहीं आती है। ये वाला मोबाइल
आप हाँ ये वाला मोबाइल हमें दे दीजिए आप, जिसमें गाना बज रहा है। ये फ़ोन देखिए हमारे पास पहुंच चुका है। इसके अंदर दिक्कत हो रही है कोई, ये देखिए मिट्टी इसको लेकर हम बहुत पीछे जा रहे हैं। देखिए आप विकास को बताते रहिएगा। आवाज़ आ रही है, आवाज़ आ रही है। बस क्या हुआ? बंद हो गया। बंद हो गया? अब डिस्कनेक्टेड हो गया। डिस्कनेक्टेड हो गया? अरे ये कैसे भाई? तुम्हारे मोबाइल में बज रहा है अब? हाँ हमारे मोबाइल में बजने लगा दोस्त। ये कनेक्टेड देखिए इसमें बजने लगा। ये एक्सपेरिमेंट कैसा रहा आप लोगों को? दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, और ये वीडियो आपको कैसी लगी? दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दें कि हमारा फ़ोन अभी भी इस जगह पे ऐसे ही गड़ा हुआ है। इस जगह पे जो फ़ोन हमने जो दफनाया था, अगर वीडियो आपको नहीं देखी है तो जाकर के देख लीजिए। और फ़ोन हमारा अभी भी यही दफन है। एक है सब्सक्राइब पूरा होने के बाद उसको निकाल देंगे हम। आपने पूरा भी नहीं कर रहे हैं आप लोग, जल्दी जल्दी पूरा कर दीजिए। आपका भाई लोग चैनल है, हमारा तो चैनल नहीं। आपके जो भी आप कहेंगे कमेंट करेंगे वही आप वीडियो आप लोग को मिलता रहेगा। और हमने आपको दिखाया कि मतलब यहाँ पर अभी भी गाने बज रहे हैं इसमें। मिट्टी भी थोड़ा मिट्टी निकाली विकास भाई आप, तो बाहर करिए। देखिए आवाज़ बढ़ने लगा इसका, ये देखिए। दवा निकाल देता हूँ, अभी क्या आवाज़ देखिए, कितना कम आ रहा है। ये देखिए दोस्तों, इसको बंद करते हैं भैया। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। और अगली वीडियो आप लोगों को किस तरह के चाहिए आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और उसका भी हम बनाने का प्रयास जरूर करेंगे। कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।